उसके लिए हमें सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन ऑल में। आज का हमारा वीडियो दोस्तों कुछ नॉइज से रिलेटेड, ठीक है। अगर आप मोबाइल से वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं तो उसमें नॉइज वगैरह आता है, कहीं से ना कहीं से आएगा ही आएगा। तो हम आपको ऐसा ऐप के बारे में बताएंगे दोस्तों जिससे आप डायरेक्ट वीडियो टू वीडियो आप नॉइज को रिड्यूस करेंगे, ठीक है। पिछले वीडियो में मैंने दोस्तों बताया कुछ इस तरह के ऐप के बारे में जिसमें आप डायरेक्ट वीडियो को डालिए और फिर उसका वॉल्यूम को इंक्रीज करिए, फिर वीडियो को निकालिए, ठीक है। और दूसरे ने दोस्तों बताया है बहुत सारे sidtolk जी, सिद्धांत जैन जी भी बताए कुछ ऐसे ऐप के बारे में जिसका नाम नहीं बताया, लेकिन सिंबल बताया थे, थोड़ा सा नाम बताया थे। मैंने प्ले स्टोर पर बहुत सारा सर्च किया पर आया नहीं, तो फिर मैंने प्ले स्टोर पर छान मारने के बाद मेरे को मिला कि ऐसा ऐप। तो हम आपको ले चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पे दोस्तों और वहीं पे आपको लाइव। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पे जाएंगे, मैं ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ प्ले स्टोर से। ये है वीडियो नॉइज रिड्यूसर, ठीक है। ये ऐप और ये ऐप दोनों एक ही कंपनी का, एक ही सॉफ्ट कंपनी का है जो प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। वीडियो वॉल्यूम बूस्टर, इसके बारे में आपको पहले भी बता चुका हूँ दोस्तों पहले वीडियो में कि कैसे मतलब वीडियो को वॉल्यूम को इंक्रीज करें, ठीक है। इसके बारे में ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले हम ये वीडियो नॉइज रिड्यूसर को ओपन करेंगे और यहाँ पे कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखेगा। आपको थंबनेल में भी इस तरह का इंटरफेस देखने को मिला था। दोस्तों पहले से जान दीजिए, मैंने बहुत मतलब यूट्यूबर से बताए हैं कि क्या करना है। उसके लिए 2-3 ऐप को मतलब वो इंस्टॉल करना पड़ता है। सबसे पहले उसको ऑडियो को कन्वर्ट कर निकालते हैं, काट के उसका नॉइज सही करते हैं, उसके बाद फिर वीडियो में अप्लाई करते हैं। तो इसमें इस तरह का नहीं है। यहाँ से आप चूज करिए वीडियो। तो मैंने दोस्तों जो वीडियो अभी रिकॉर्ड किया था उसको मैंने ले लिया है। इसको आपके सामने इसको रिड्यूस करूँगा। तो नॉइज फ्रीक्वेंसी कर दीजिए 0, ठीक है। 1 ही कर दीजिए, ठीक है। और इसको थोड़ा सा 500 पे कर लीजिए, ठीक है। 500 पे 550 के आसपास कर लीजिए और इसको कर दीजिए अप्लाई। यहाँ पे ये हो रहा है अपना नॉइज का रिड्यूस कर रहा है, अपना वर्क कर रहा है। इसको होने दीजिए। तो दोस्तों इस वीडियो का नॉइज हो गया है रिड्यूस। आप इसका आवाज़ सुन सकते हैं। ठीक है, इसका आवाज़ आपको रिड्यूस करेंगे, ठीक है। पिछले वीडियो में मैंने दोस्तों बताया कुछ इस तरह के ऐप के बारे में। यहाँ से आप मत देखिए, मैं आपको ले चलता हूँ यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे मेरे पास से पहले वीडियो इसको मैंने किया था। अगर आप मोबाइल से वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं तो उसमें नॉइज वगैरह आता है कहीं से। इसका वीडियो आप सुन देखिए किस तरह से है और यहाँ पे आप आ जाइए तो उसमें नॉइज वगैरह आता है, कहीं से ना कहीं से आएगा ही आएगा। तो हम आप देख रहे हैं दोस्तों इसमें इसे ही चेंज। अगर और चेंजेस चाहिए दोस्तों तो आपको क्या करना होगा, ये स्ट्रेंथ बैंडविड्थ है ना, इसको आप कम करिएगा ना तो बहुत ज़्यादा चेंजिंग आएगा। लेकिन मैं इसको यहीं पे रखने देता हूँ और मैं इसको क्या करूँगा, वॉल्यूम को थोड़ा सा देखूँगा वॉल्यूम कैसा है, उसके हिसाब से मैं इसको वॉल्यूम को भी इंक्रीज करूँगा, ठीक है। इसको ऐसा ऐप के बारे में बताएंगे दोस्तों जिससे आप इसका वॉल्यूम दोस्तों, ठीक है। अगर इसका वॉल्यूम कुछ कम रहता ना, मतलब कम होता, मैं स्ट्रेंथ को मतलब अगर कम कर दूँ ना, हाँ दोस्तों इसको अगर मैं कम कर दूँ इसको तो वॉइस थोड़ा सा कम हो जाएगा लेकिन क्वालिटी अच्छा रहेगा, ठीक है दोस्तों। इसको अगर कम करूँगा तो मेरे को जाना होगा इस ऐप से मैं वॉल्यूम को आवाज़ बढ़ाऊँगा, ठीक है। ओरिजिनल वॉल्यूम ये बता रहा है, यहाँ पे मैं जाकर इसको आवाज़ बढ़ाऊँगा। अगर आप नहीं देखें वीडियो तो ये वाला वीडियो आप जाके मेरे प्ले लिस्ट में चले जाइए और वहाँ पे आप देख सकते हैं कि कैसे वीडियो को वॉल्यूम बढ़ाना है, ठीक है दोस्तों। तो आजकल बस इतना ही। ऐसे ही वीडियो का आप क्वालिटी बढ़िया, ऑडियो क्वालिटी बढ़िया दीजिए, अपने वीडियो को रैंक कराइए दोस्तों, ठीक है। अगर आप हो यूट्यूबर तो ठीक है। तो आज के लिए थैंक यू फॉर वाचिंग। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए मेरे यूट्यूब ओपन माई चैनल को।